आपके मम्मी पापा ने आपको बचपन से यही सिखाया होगा कि टेबल फैन के अंदर हाथ नहीं डालते, पर शायद ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले सुई एलिस को किसी ने नहीं बताया होगा कि ये खतरनाक है, क्योंकि ये तेज चलते हुए टेबल फैन को अपने जीभ से रोक लेती है, हाथ से भी नहीं, डायरेक्ट जीभ से। इनका कहना है कि इन्होंने ऐसा करना बचपन में ट्राई किया था, पर तभी इनकी जीभ थोड़ी कट गई थी, पर इन्हें वो ट्राई करने में मजा आया, तो ये कई बार खेलते खेलते स्लो स्पीड में पंखे को रोकते थे, और ये करने की वजह से इनकी जीभ एकदम सख्त हो गई है। इसी वजह से अब इन्हें फुल स्पीड पंखे को रोकने पर भी कुछ नहीं होता। इसकी वजह से इनके टेस्ट बड्स को काफी डैमेज पहुंचा है, और इनके इस टैलेंट ने इन्हें काफी पॉपुलर बना दिया है। पसंद आई तो लाइक करना, क्योंकि अगर यहाँ तक देखी है तो पसंद आई, और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को दबाना मत भूलना। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।